नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लाया हूँ Realme 6 स्मार्टफोन की अनबॉक्सिंग। ये एक रिटेल यूनिट है जो कि मैंने फ्लिपकार्ट से ख़रीदा है। इस प्रोडक्ट का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप जाकर चेक कर सकते हैं। अगर आपको हमारे द्वारा बनाया गया कंटेंट पसंद आ रहा है तो कृपया हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो और देरी ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं Realme 6 स्मार्टफोन की अनबॉक्सिंग। मेरा नाम है विनय और आप देख रहे हैं टेक दूत। तो दोस्तों, Realme 6 का बॉक्स हमें कुछ इस प्रकार देखने को मिलता है। सामने की तरफ काफ़ी बड़े अक्षरों में Realme 6 लिखा गया है, साइड में भी Realme 6 लिखा गया है और पीछे की तरफ अगर हम देखते हैं तो फ़ोन के कुछ फीचर्स को हाईलाइट किया गया है। जैसा कि आप देख रहे हैं, इसमें 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट वाला स्मूथ डिस्प्ले देखने को मिलता है और 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है और हमें यहाँ पे 30 वॉट की वूक फ्लैश चार्जिंग देखने को मिलती है और 4300 mAh की बैटरी देखने को मिलती है। प्रोसेसिंग पावर की अगर बात करें तो हमारे पास यहाँ पे काफ़ी फेमस MediaTek का Helio G90T प्रोसेसर है जो कि अपने पावरफुल परफॉर्मेंस के लिए बहुत फेमस है और गेमिंग में भी ये प्रोसेसर काफ़ी अच्छा साबित होता है। तो चलिए अब बॉक्स को खोल लेते हैं और इसके बॉक्स कंटेंट्स पे कुछ नज़र डाल लेते हैं। तो बॉक्स के अंदर सबसे पहले हमें ये एनवेलप देखने को मिल जाता है जिसमें सामने की तरफ एक वेलकम मैसेज है, वेलकम टू द Realme फैमिली। और अगर पीछे की तरफ हम बॉक्स को खोलते हैं तो हमें सबसे पहले सिम इजेक्टर टूल देखने को मिल जाता है और इसके अंदर हमें फिर एक प्रोटेक्टिव केस देखने को मिल जाता है जो कि ट्रांसपेरेंट है और हमें कुछ लीफलेट्स देखने को मिल जाती हैं जो कि यूज़र मैनुअल और सेफ्टी गाइड है। तो इनको साइड में रख देते हैं और देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या है। इसके नीचे हमें मेन प्राइमरी फ़ोन यूनिट देखने को मिल जाता है Realme 6। इसको अभी साइड में रखते हैं, देखते हैं और बॉक्स के अंदर क्या देखने को मिलता है। तो इसके नीचे हमें एक Type-C USB चार्जिंग और डेटा सिंकिंग केबल देखने को मिल जाती है जैसे कि आप देख रहे हैं। और सबसे आखिर में हमें 30 वॉट का फ्लैश चार्जर देखने को मिल जाता है, वूक फ्लैश चार्जर, जिसमें कि दो आउटपुट रेटिंग हमें देखने को मिल जाती है। एक है 5 वोल्ट 2 एम्पियर जो कि 10 वॉट है और दूसरी है 5 वोल्ट 6 एम्पियर जो कि 30 वॉट की फास्ट चार्जिंग है। तो ये थे बॉक्स कंटेंट्स। तो चलिए अब Realme 6 मेन फ़ोन पर नज़र डाल लेते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, फ़ोन काफ़ी अच्छा दिख रहा है। बिल्ड की बात करें तो इसमें प्लास्टिक बॉडी का उपयोग किया गया है। Realme ने इस फ़ोन की डिज़ाइनिंग पर काफ़ी अच्छा काम किया है। प्लास्टिक बैक होने के बावजूद भी इस डिज़ाइन की वजह से ये स्मार्टफोन काफ़ी अच्छा दिख रहा है। ये काफ़ी रिफ्लेक्टिव टाइप की बैक है, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे एक लाइट पैटर्न सही लाइट पड़ने पे रिफ्लेक्ट करता है और इस फ़ोन को काफ़ी प्रीमियम लुक देता है। तो चलिए अब इसके फिजिकल ओवरव्यू की बात कर लेते हैं। पीछे की तरफ हमें यहाँ पे क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। पहला कैमरा जो कि आप देख रहे हैं वो एक 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा है जो कि f2.3 एपर्चर के साथ आता है और दूसरे नंबर पे हमें 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा देखने को मिल जाता है जो कि f1.8 एपर्चर के साथ आता है। तीसरे नंबर पे हमें 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसिंग कैमरा देखने को मिल जाता है जो कि f2.4 एपर्चर के साथ आता है और आखिरी नंबर पे हमें एक और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा देखने को मिल जाता है जो कि 2.4 एपर्चर के साथ आता है और इनके साइड में हमें एक फ्लैश देखने को मिल जाता है। ऊपर की साइड कुछ नहीं है, ऊपर की साइड क्लीन छोड़ दी गई है और अगर हम नीचे की साइड की बात करें तो यहाँ पे हमें 3.5 mm हेडफोन जैक देखने को मिल जाता है और उसके बगल में हमें प्राइमरी माइक्रोफोन देखने को मिलता है और उसके बाद हमें Type-C USB चार्जिंग और डेटा सिंकिंग पोर्ट देखने को मिलता है और सबसे लेफ्ट में हमें यहाँ पे प्राइमरी स्पीकर ग्रिल देखने को मिल जाती है। और राइट साइड की अगर हम बात करें तो हमें यहाँ पे फिंगरप्रिंट माउंटेड पावर की देखने को मिल जाती है। लेफ्ट हैंड साइड की अगर बात करें तो हमें यहाँ पे वॉल्यूम रॉकर्स देखने को मिल जाते हैं और इसके जस्ट ऊपर हमें सिम ट्रे देखने को मिल जाती है। तो मैं सिम ट्रे आपको खोलकर दिखा देता हूँ कि इसका कैसा कॉन्फ़िगरेशन है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, सिम ट्रे में हमें एक माइक्रो SD कार्ड के लिए डेडिकेटेड स्लॉट दिया गया है और उसके अलावा 2 नैनो सिम कार्ड के स्लॉट दिए गए हैं।
और अब सामने की तरफ देख लेते हैं। सामने की तरफ हमें लेफ्ट हैंड साइड में एक पंच होल कैमरा देखने को मिल जाता है। ये कैमरा 16 मेगापिक्सल का है और ये f2.0 एपर्चर के साथ आता है। और ये जो डिस्प्ले आप देख रहे हैं ये 6.5 इंचेस की एक फुल HD प्लस रेजोल्यूशन वाली डिस्प्ले है जो कि कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 के प्रोटेक्शन के साथ आती है। तो ये था इसका फिजिकल ओवरव्यू। अब हम फोन को ऑन कर लेते हैं। जब तक फोन ऑन हो रहा है तब तक मैं आपको इसका एक स्पेसिफिकेशंस का ओवरव्यू दे देता हूँ। तो अब हमारा फ़ोन ऑन हो चुका है। अब इसके डिस्प्ले के बारे में थोड़ा डिटेल में बात कर लेते हैं। ये जो डिस्प्ले है ये एक IPS LCD पैनल है जो कि 90 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट के साथ आता है। 90 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट का बेनिफिट आपको स्क्रॉलिंग में देखने को मिलता है। आप जब स्क्रॉल करते हैं ऐप्स में या ब्राउज़र में तो आपको एक्सपीरियंस काफ़ी स्मूथ देखने को मिलता है। रेगुलर बजट फ़ोन्स में हमें 90 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले देखने को नहीं मिलता है, हमें नॉर्मल 60 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले देखने को मिलता है। इसके अलावा अगर आप मल्टीपल स्क्रीन्स और ऐप्स के बीच में स्विच करते हैं तब भी आपको एक स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिलता है 90 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट की वजह से। चलिए अब इसके अबाउट सेक्शन में एक नज़र डाल लेते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं हमें यहाँ पर Realme UI 1.0 वर्जन देखने को मिल जाता है जो कि Android 10 वर्जन पर बेस्ड है। और इसके अलावा हम देख पा रहे हैं ये एक ऑक्टा-कोर प्रोसेसर है। जैसा कि मैंने आपको बताया Helio G90T प्रोसेसर है और ये 4GB रैम वेरिएंट है हमारे पास और 64GB का इसमें स्टोरेज है जिसमें से कि आपको 51GB का अवेलेबल स्टोरेज देखने को मिल जाता है। तो फ्रेंड्स ये था इसका अबाउट सेक्शन। अब मैंने इसका फिंगरप्रिंट और फेस अनलॉक सेटअप कर लिया है। मैं फटाफट से आपको दिखा देता हूँ कि ये दोनों कैसे परफॉर्म करते हैं। तो फ्रेंड्स फेस अनलॉक के लिए मैंने इसमें ऑटो अनलॉक सेटिंग सेलेक्ट की हुई है जिसकी वजह से मुझे पावर की नहीं दबानी पड़ेगी और स्लाइड अप भी नहीं करना पड़ेगा जब ये फेस अनलॉक यूज़ होगा। तो मैं आपको करके बता देता हूँ। ये अभी लॉक्ड है, ये देखिए अनलॉक हो गया है। फिर से एक बार करके दिखा देता हूँ। ये लॉक्ड है, ये देखिए अनलॉक हो गया। और मैंने ये नोटिस किया है कि फेस अनलॉक इसमें काफ़ी फास्ट है तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। अब इसका फिंगरप्रिंट सेंसर भी देख लेते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं अभी फ़ोन लॉक्ड है और मैं पावर की पे सिर्फ टैप करूँगा फ़ोन अनलॉक हो जाता है। एक बार फिर से करते हैं। फ़ोन लॉक्ड है, ये मैंने सिर्फ टैप किया फ़ोन अनलॉक हो गया। तो जैसा कि आपने देखा फिंगरप्रिंट रीडर भी इसका काफ़ी फास्ट परफॉर्म कर रहा है, बिल्कुल भी डिले नहीं है। और मैंने ये अपनी टेस्टिंग में पाया है कि इसका फिंगरप्रिंट सेंसर ऑलमोस्ट 100% ऑफ द टाइम एक्यूरेटली काम करता है और फास्ट काम करता है। तो फ्रेंड्स ये थी Realme 6 की अनबॉक्सिंग वीडियो। जल्द ही हम इसका कैमरा, परफॉर्मेंस और गेमिंग रिव्यू लेकर आएंगे। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो कृपया इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए और टेक दूत चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।